इस वॉशिंग मशीन में प्रॉब्लम ये बताइए हमें कि जब भैया हम इसमें कपड़े डालते हैं पानी भरने के बाद तो इतनी तेज़ आवाज़ करती है घर घर की, बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। तो हमने इसको चेक करके देखा तो ये आवाज़ रियल में काफ़ी तेज़ ज़्यादा इसमें आवाज़ हो रही थी। प्रॉब्लम प्रॉब्लम ये है पल्सेटर ख़राब है गियरबॉक्स पर, इसका पल्सेटर जो है टूट चुका है जिस कारण ये ख़राब हो गया है। तो आपको कुछ नहीं करना है, इसका पल्सेटर रिप्लेस करना है, आपका काम हो जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने इसका पल्सेटर रिप्लेस कर दिया है बिल्कुल बढ़िया करके। अब मैं आपको एक बार इसको चला के दिखा देता हूँ। देख सकते हैं बिल्कुल बढ़िया चल रही है, कोई आवाज़ नहीं, कुछ भी नहीं। लोड वोड देख सकते हैं बिल्कुल पानी का ही बढ़िया फेंक रही है। वीडियो अच्छी लगी हो आपको लाइक एंड गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है ऐसे और वीडियो के लिए।